गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं विंड्स, स्टॉर्म्स एंड साइक्लोन्स के बारे में। साइक्लोन्स, थंडर स्टॉर्म्स, ये सब पढ़ेंगे हम लोग। हवा क्या होती है, सबसे पहले हमको ये पता करना है कि हवा क्या होती है, विंड क्या होती है। व्हाट इज विंड? विंड मतलब चलती हुई हवा, मीन्स मूविंग एयर। मूविंग एयर, मूविंग एयर को हम लोग क्या बोलते हैं? विंड बोलते हैं। ठीक है, अब विंड में क्या क्या होता है अगर हम लोग बात करें तो जो मूविंग एयर होती है ये क्या करती है? प्रेशर एक्सर्ट करती है। एयर एक्सर्ट्स प्रेशर, एयर एक्सर्ट्स प्रेशर। क्या काम करती है? ये प्रेशर को एक्सर्ट करती है। अब इसमें प्रेशर होता है कि नहीं होता है? यार प्रेशर क्रिएट कर सकती है कि नहीं कर सकती है? पता है किसी को? एग्जाम्पल देता हूं। कभी भी आप लोग एक खाली बॉटल देखो, हमेशा कैसी रहेगी? फूली हुई होगी। उसको जब दबा देते हैं हम लोग, क्या करते हैं? दबा देते हैं, तो क्या होता है? कैसे दिखती है वो? दबाने के बाद थोड़ा सा स्पेस का उसको फिर बंद कर दो, कैप उसका क्या कर दो? बंद कर दो। अगर बॉटल का दबा के, तो वो उसी तरह दबी हुई रह जाएगी। क्यों? क्योंकि अब उसमें एयर है ही नहीं जो उसको पुश करे, उसको प्रेशर दे कि भाई आपको फैलना है। तो बॉटल कैसी रहेगी? दबी हुई रहेगी। ये घर में आप लोग एग्जाम्पल कर सकते हो। घर में पानी वाली बॉटल जो होती हैं, पेप्सी वाली बॉटल प्लास्टिक की, उनको लोग खाली बॉटल दबा दो और कैप को टाइटली बंद कर दो। अब देखो तो बॉटल उसी लिए दबी होगी। जैसे ही आप कैप खोलोगे ऑटोमेटिकली बॉटल फूल जाएगी, ऑटोमेटिकली बॉटल फूल जाएगी। ऐसा क्यों होता है? ये शो करता है कि एयर में प्रेशर क्रिएट किया जाता है। एयर जो है प्रेशर को क्रिएट करती है। एयर क्या करती है? प्रेशर को क्रिएट करती है। और हाई स्पीड जो विंड होती है ये क्या करती हैं? आर एकम्पनीड बाय रिड्यूस्ड एयर प्रेशर। जो हाई स्पीड विंड होती है इनमें क्या होती है? स्पीड बढ़ जाती है। जो इनका प्रेशर होता है वो क्या होता है? थोड़ा सा रिड्यूस होता है। या ऐसा बोले, जो हाई स्पीड विंड होती है वो रिड्यूस्ड एयर के कारण बढ़ती है। ठीक है, एग्जांपल ले लो। बैलून, बैलून ले लो। क्या होता है बैलून? दो बैलून लो, फुला लो और बांध दो एक रस्सी में, फिर दोनों बैलून को बीच से फूको, क्या होगा? दोनों बैलून साइडवेज जाएंगे। इसका मतलब क्या है? जब स्पीड विंड जाएगी तो क्या करेगी? वो रास्ता अपने आप क्रिएट करेगी। एयर क्या करती है? प्रेशर होता है एयर में, स्पीड होती है एयर में। ठीक है, अब जो स्पीड होती है एयर की वो किसके कारण होती है? एयर की स्पीड प्रेशर के कम होने से होती है। जितना एयर का प्रेशर कम होता जाएगा उतनी उसकी स्पीड बढ़ती जाएगी। जितना एयर का प्रेशर कम होता जाएगा उतनी ही विंड की स्पीड बढ़ती जाएगी। ठीक है, एयर मूव्स फ्रॉम द रीजन वेयर द एयर प्रेशर इज हाई टू द रीजन वेयर द एयर प्रेशर इज लो। ये प्रॉपर्टी हमेशा याद रखना। एयर मूव्स फ्रॉम हाई प्रेशर रीजन, हाई प्रेशर रीजन टू लो प्रेशर रीजन। जो एयर होती है जहां पे उसका प्रेशर ज्यादा होता है वहां से चलती है, मीन्स वहां से बहना चालू होती है। अब कहां तक बढ़ती है? जहां तक उसका प्रेशर कम नहीं हो जाता। मतलब जिन रीजन में प्रेशर हाई होता है एयर का, उन रीजन से एयर बहती है। किसकी तरफ बहती है? जिस रीजन में एयर का प्रेशर कम होता है। ठीक है, अब एयर एक्सपेंड्स ऑन हीटिंग। हीट करने पे क्या होता है? एयर फैलती है। हीट करने पे एयर फैलती है। कैसे पता आपको कि एयर फैलती है हीट करने पे? दो पेपर बैग ले लो, पेपर के बैग, दोनों पेपर बैग को बांध दो एक स्ट्रिंग से। एक तरफ आप क्या करो? मोमबत्ती जला लो। मोमबत्ती को जला के एक पेपर बैग के मुंह पे रखो और दूसरा खाली रखो।
जिसमें आप मोमबत्ती जलाओगे उसकी एयर क्या है, गर्म है। अगर एयर गर्म है तो क्या होगी, ऊपर की तरफ जाएगी। जब ऊपर की तरफ जाएगी तो उस पेपर में भर जाएगी। जब पेपर में भर जाएगी, पेपर कैसे हो जाएगा, फूल जाएगा। इसका मतलब क्या है। और जो खाली में रखा, जिसमें गैस हमने नहीं लगाई है, जिसमें मोमबत्ती इसके नीचे नहीं रखी है, वो कैसा होगा, वो उसी तरह रखाएगा जैसे पहले था। अब इसका मतलब क्या निकालें हम लोग, इसका मतलब ये हुआ कि अगर एयर को गर्म किया जाए, अगर एयर को गर्म किया जाए तो एयर क्या होती है, फैलती है, एक्सपैंड होती है। ठीक है, इसके ये तो कुछ प्रॉपर्टीज हो गई। ये क्या बोल, कुछ प्रॉपर्टी हो गई। एक और प्रॉपर्टी आप लोग देख लो, जो वार्म एयर होती है वो कोल्ड एयर से लाइटर होती है। वार्म एयर कैसी होती है, कोल्ड एयर की तुलना में लाइटर होती है, मतलब हल्की होती है। गर्म हवा ठंडी हवा से हल्की होती है, इसीलिए तो ऊपर जा पाती है। तो गर्म हवा कैसी होती है, ठंडी हवा से हल्की होती है। ठीक है, ये बात समझ में आई। ये आप लोगों ने अभी क्या पढ़ा, एयर के बारे में पढ़ा, कुछ प्रॉपर्टीज एयर के बारे में पढ़े कि एयर क्या क्या करती है, या कैसी होती है। अब हम लोग थोड़ा सा चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सा चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। कैसे, एक टॉपिक आएगा आपका, विंड करेंट्स आर जनरेटेड ड्यू टू अनइवन हीटिंग ऑन द अर्थ। अर्थ में हमें पता है अनइवन हीटिंग होती है, पोल्स में हीटिंग होती है, वाटर और लैंड में भी अनइवन हीटिंग होती है। तो हम लोग सबसे पहले बात करते हैं अनइवन हीटिंग बिटवीन द इक्वेटर एंड द पोल्स। किसके बारे में हम लोग बात करेंगे, अनइवन हीटिंग बिटवीन द इक्वेटर एंड द पोल्स। अनइवन मतलब बराबर ना होना, मतलब कहीं ज्यादा हीट हो रही है, कहीं कम हीट हो रही है। ठीक है, अनइवन हीटिंग बिटवीन द इक्वेटर एंड पोल्स। इक्वेटर और पोल्स के बारे में आप लोग जानते हो कि अर्थ में इक्वेटर और पोल्स क्या है। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं इसमें कि अनइवन हीटिंग कैसे होती है। तो अब आप लोग को क्या पता है, कुछ पता है कि सन के क्लोज होता है कौन सा रीजन, रीजन नियर द इक्वेटर, मतलब जो इक्वेटर के आसपास रीजन्स होते हैं, इक्वेटर्स के आसपास रीजन होते हैं, उनमें क्या होती है, मैक्सिमम हीट आती है। किससे, सन से। ऐसे रीजन जो इक्वेटर के आसपास होते हैं, इक्वेटर लाइन है अर्थ में, उस इक्वेटर लाइन के आसपास जितने रीजन्स आते हैं, उन सभी रीजन्स में जो हीट होती है वो मैक्सिमम आती है। कहां से, सन से। मतलब सन से जो हीट आती है वो बहुत ज्यादा आती है बाकी रीजन्स की तुलना में। किस रीजन में, इक्वेटर लाइन के आसपास जो रीजन है उन रीजन्स में। ठीक है, और क्या होता है, अब जब हीट ज्यादा आएगी तो वहां की एयर कैसी हो जाएगी, वार्म हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। किसी रीजन में अगर ज्यादा हीट आती है तो वहां की जो एयर है वो कैसी हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। अब जब एयर गर्म हो जाएगी तो हमने क्या पढ़ा कि वार्म एयर क्या होती है, कोल्ड एयर की तुलना में लाइटर होती है। वार्म एयर कोल्ड एयर की तुलना में लाइटर होती है। लाइटर होती है तो फ्लो जल्दी करेगी। तो अब क्या पढ़ा हम लोगों ने, द वार्म एयर राइजेज। वार्म एयर क्या होगी, ऊपर की तरफ जाएगी। मान लो ये इक्वेटर ऑफ लाइन है, यहां की हवा कैसी हो गई, यहां की हवा हो गई कैसी, गर्म, वार्म एयर हो गई। वार्म एयर, ये वार्म एयर क्या है, लाइटर हो गई, हल्की हो गई। हल्की हो गई तो ऊपर की तरफ उड़ जाएगी। जब ये उड़ जाएगी यहाँ का स्पेस क्या हो जाएगा, खाली। वहां पे कौन सी एयर आ जाएगी, कोल्ड एयर आ जाएगी। कौन सी एयर आएगी, कोल्ड एयर। फिर वो एयर गर्म हो जाएगी, फिर वो ऊपर जाएगी, फिर वहां पे कोल्ड एयर आएगी। स्पेस तो खाली होगा नहीं, एयर आएगी। इसी ये प्रोसेस लगातार चलती रहती है, कभी एंड ही नहीं है इस प्रोसेस का।
ठीक है। अब जो वार्म एयर है एंड द कोल्ड एयर फ्रॉम द रीजन, उस रीजन से क्या होगी, 0 से 30 डिग्री लेटीट्यूड पे, 0 से 30 डिग्री लेटीट्यूड पे मूव कर जाएगी। कहाँ मूव कर जाएगी, 0 से 30 डिग्री लैटिट्यूड पे मूव कर जाएगी। कौन सी है, वार्म एयर, या हम ऐसा बोले कि वार्म एयर राइजेस अप एंड द कूल एयर, ठंडी हवा मूव्स टुवर्ड्स 0 to 30 डिग्री लैटिट्यूड, 0 to 30 डिग्री लैटिट्यूड। कहाँ मूव कर जाएगी, 0 से 30 डिग्री लैटिट्यूड की तरफ मूव कर जाएगी। 0 से 30 डिग्री का मतलब मान लो इक्वेटर है, यहाँ पे क्या है, वार्म एयर है, अब कोल्ड एयर यहाँ पे, तो क्या होगी, 0 से 30 डिग्री यहाँ मूव कराई। ठीक है, ज्यादा मूव नहीं करती है, ऐसा नहीं है कि ज्यादा मूव करती है, 0 से 30 डिग्री लैटिट्यूड पे ही मूव करती है। और क्या होता है, ये जो हवा होती है ये किधर से किधर चलती है, नॉर्थ और साउथ की तरफ से। ये इक्वेटर की लाइन है, समझना इसको, ये क्या है, इक्वेटर की लाइन है, इसका नॉर्थ ये है और साउथ ये है। यहां से भी हवा चलेगी और यहां से भी हवा चलेगी। कहां की तरफ चलेगी, इक्वेटर के पास चलेगी। कहां की तरफ, इक्वेटर की तरफ चलेगी। ठीक है, कहां से, नॉर्थ और साउथ की तरफ से चलेगी, नॉर्थ और साउथ की तरफ से। ठीक है, और जब एट द पोल्स, पोल्स आपको पता है पोल्स कैसे होते हैं, अर्थ के जो पोल्स है, इक्वेटर गर्म होता है और पोल्स ठंडे होते हैं। जो अर्थ के पोल्स है अबाउट 60 डिग्री लैटिट्यूड पे क्या होगा, एयर हो जाएगी कैसी, कूल हो जाएगी। मतलब 60 डिग्री लैटिट्यूड अप्रॉक्स पोल्स के पास जब जाएगी तो एयर हो जाएगी कैसी, ठंडी, क्योंकि पोल्स कैसे होते हैं, बर्फीले एरिया होते हैं। पोल्स कैसे हैं, बर्फीले एरिया है, और बर्फीले एरिया कैसे होते हैं, ठंडे होते हैं। तो मतलब ये चलता रहेगा हमेशा प्रोसेस, कैसी, इक्वेटर से गर्म हवा निकल रही है और पोल्स की तरफ आ रही है और फिर ठंडी हो रही है, फिर वो धीरे धीरे इक्वेटर तक पहुंच रही है। ये आपको प्रोसेस हमेशा चलती रहती, कभी इसका एंड ही नहीं है। फिर इसका अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड वाटर, ये इक्वेटर और पोल्स की बात हो रही है। ठीक है, इक्वेटर में गर्म हवा मिलती है और पोल्स में ठंडी हवा मिलती है। अब हम लोग बात करेंगे अनइवन हीटिंग, कहां पे अनइवन हीटिंग, ऑन लैंड एंड वाटर, अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड वाटर। ठीक है, अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड वाटर। अब जो नेक्स्ट टॉपिक आएगा आपको वो यही आएगा। अब इसके बारे में हम लोग क्या समझते हैं, अनइवन हीटिंग लैंड और वाटर में क्या होता है। मानसून वगैरह आप लोगों ने सुना है ना, कि मानसून आ गया, पानी आ गया। ये मानसून वगैरह किसके कारण है, इसी इफेक्ट के कारण में अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड वाटर के कारण होता है। मानसून आना, पानी गिरना, धूप लू चलना। समर के समय पे इक्वेटर की तरफ जो लैंड होती है वहां पे जो एयर होती है बहुत ही तेज चलती है, बहुत ही तेज बहती है। समर के रीजन में इक्वेटर की तरफ, इक्वेटर रीजन में जो हवा चलती है वो कैसी होती है, गर्म होती है, नॉर्मली गर्म होती है। समर के समय पे क्या होती है, बहुत ही फास्ट मूव करती है। और जो टेम्परेचर होता है लैंड का वो क्या होता है, बहुत ही हायर होता है। किसकी तुलना में हायर होता है, ओशंस में, समुद्रों में जो वाटर होता है उसकी टेम्परेचर की तुलना में लैंड का टेम्परेचर बहुत ही ज्यादा होता है। ठीक है, अब जब लैंड का टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है तो जो लैंड में एयर होती है वो कैसी हो जाती है, बहुत ज्यादा हीटेड होती है, बहुत ज्यादा गर्म हो जाती है। लैंड में जो एयर होती है वो कैसी हो जाती है, बहुत ज्यादा
गर्म, हीटेड हो जाती है। अब हीटेड हो गई, गर्म हो गई तो ऊपर चली जाएगी, राइज कर जाएगी, क्योंकि हमें पता है कि वार्म एयर ऑलवेज राइजेस अप, गर्म हवा हमेशा ऊपर की तरफ जाती है। क्यों जाती है? क्योंकि वो लाइटर हो जाती है, हैवी नहीं रहती है, हल्की हो जाती है। अब ये क्या होगा, इसके कारण गर्म हवा जब ऊपर चली गई, कहां से? लैंड की तरफ से। जो समुद्र के पास हवा है वो कैसी है? ठंडी हवा है। जो समुद्र के पास हवा है वो कैसी है? ठंडी हवा है। अब वो हवा लैंड की तरफ आ जाएगी, समझना बात को। गर्म हवा जो लैंड में थी वो गर्म थी, लैंड में जो हवा थी कैसी थी? गर्म हवा थी। वो हवा ऊपर की तरफ चली गई, एयर में उड़ गई या ऊपर की तरफ चली गई। जब ऊपर की तरफ चली गई, नीचे का स्पेस कैसा हो गया? लैंड में खाली हो गया। अब वो स्पेस खाली तो रह नहीं सकता, कुछ ना कुछ वहां पे आएगा। तो जो समुद्र की तरफ ठंडी हवा थी वो हवा कहाँ चली आई? वो आ गई कहाँ? लैंड की तरफ। किधर आ गई? वो बह के लैंड की तरफ आ गई। अब जो समुद्र की तरफ से हवा आती है, कहां से? जो समुद्र की तरफ से हवा आती है, रेनी सीजन की बात हो रही है। अगर रेनी सीजन चल रहा है और समुद्र की तरफ से हवा आ रही है तो कैसी रहेगी? वो अपने साथ वाटर भी लेके आएगी, अपने साथ वाटर भी लेके आएगी। जब अपने साथ वाटर लेके आएगी, कहाँ की हवा? समुद्र की तरफ से चलने वाली हवा अपने साथ क्या लेके आएगी? वाटर लेके आएगी। कि वो अपने साथ वाटर लेके आएगी तो वो वाटर क्या है? मानसून लेके आ रहे, मतलब हम लोग उसे वो क्या बोलते हैं कि मानसून आ गया। ना मानसून आ गया। क्या होता है मानसून? जब समुद्र की तरफ से हवा चलती है, जब समुद्र की तरफ से हवा चलती है और अपने साथ वाटर को कैरी करके आती है, समुद्र की तरफ से हवा चलती है और अपने साथ वाटर को कैरी करके लाती है, साथ लेके आती है, तो हम लोग बोलते हैं कि मानसून आ गया। ठीक है, बात समझ आई? मानसून क्या होता है? ये काम कब होता है? ये रेनी सीजन में होता है। ठीक है, विंटर सीजन में उल्टा होता है थोड़ा सा। कैसे उल्टा होता है? विंटर सीजन में समुद्र की तरफ से हवा नहीं चलती, लैंड की तरफ से हवा चलती है। किधर जाती है? समुद्र की तरफ जाती है। विंटर सीजन में लैंड से हवा चलती है और किधर जाती है? समुद्र की तरफ जाती है। हमेशा याद रखना, समर में समुद्र की तरफ से हवा चलती है और लैंड की तरफ आती है। विंटर सीजन में जस्ट अपोजिट होता है। कैसे होता है? लैंड की तरफ से हवा चलती है और समुद्र की तरफ जाती है। रेनी सीजन में समुद्र की तरफ से चलने वाली हवा अपने साथ वाटर लेके आती है, वाटर लेके आती है, इसीलिए हम लोग उसको मॉनसून विंड्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मॉनसून विंड्स भी कहते हैं। अब हम लोग ये तो पढ़ लिया कि हवा क्या है, विंड क्या हो गई। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आएगा वो आएगा स्टॉर्म्स। क्या आएगा? स्टॉर्म्स और साइक्लोन। अब ये स्टॉर्म्स क्या होता है? जब अभी हवा की बात हो रही थी, यही हवा जब बहुत तेजी से चले, इतना तेजी से कि वो नुकसानदायक हो जाए, यही हवा जब बहुत तेजी से चले, इतना तेज चलती है कि वो क्या करती है? नुकसानदायक होती है। ठीक है, कैसे नुकसानदायक होती है? उसके साथ थंडर भी होता है, लाइटनिंग होती है, बारिश भी होती है, तो हम लोग उसे बोलते हैं स्टॉर्म आ गया, तूफान बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टॉर्म्स बोलते हैं, थंडर स्टॉर्म जैसे। ठीक है, ये आपका पार्ट नंबर कौन सा था? पार्ट फर्स्ट था। स्टॉर्म्स और साइक्लोन्स हम लोग पार्ट नंबर सेकेंड में पढ़ेंगे। ठीक है, ये आपका पार्ट फर्स्ट था। स्टॉर्म्स और साइक्लोन हम लोग पार्ट नंबर सेकेंड में पढ़ेंगे। ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।